तो ये माशाल्लाह अभी सौदा हो गया है और भाई ने बकरे लिए हैं। भाई कितने बकरे लिए हैं? 3 लिए। कितने के? 55 हज़ार के हिसाब से 3 बकरे भाई ने ख़रीदारी की है। एक ये बकरा है और एक ये वाला बकरा है 2 और एक ये वाला बकरा है 3। ये 3 माशाल्लाह। शान भाई क्या हाल है आपके? ठीक अल्लाह हो? की मेहरबानी भाई, ये 3 बकरे सेल हो गए माशाल्लाह। अच्छा 3 बकरे आपने सेल कर दिए हैं 55 हज़ार के हिसाब से। ये आप चेक कर लें व्यूअर्स। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है मेरे तमाम भाई देखने और सुनने वाले बखैर औफियत होंगे। मैं मोहम्मद इस्माइल आज पहुंच चुके हैं देरा गाजी खान की मंडी में। ईद का तीसरा रोज़ है। अच्छा माशाल्लाह एक दाना ये चेक कर लें। क्या मांग रहे हो भाई इसका? 90,000 में फाइनल 85,000। 85,000 का बकरा आप चेक कर लें। बाकी दांतों में माशाल्लाह अभी खीरा है। मोबाइल नंबर बता दें अपना। मोबाइल नंबर 0336 69 97 685। 685। ये भाई चेक कर लें क्योंकि अभी सीज़न चलेगा अभी 2025 की कुर्बानी का, तो उसी हिसाब से बकरे भी मंडी में आएंगे। और बाकी 2 दांत इस बार इतना सीज़न लगा था कि 2 दांत बकरे रह भी नहीं गए थे, सारे तकरीबन सेल हो गए थे मंडी में। मैं ख़ुद भी लाहौर गया था, वहाँ पे अपडेट नहीं दे सका। माल मेरे पास मौजूद था, वही सेल करता रहा इंशाल्लाह। और सारा सेल भी हो गया था। और लाहौर मंडी में, देरा गाजी खान मंडी में, मुल्तान में, हर जगह पे तकरीबन बकरे सारे सेल हो गए थे जो भी लेके गए थे। अच्छा माशाल्लाह एक जोड़ी ये भी मौजूद है। क्या मांग रहे हो भाई जोड़ी का? जोड़ी तो 95,000। फाइनल 85 हज़ार में जोड़ी बन जाएगी। बकरे आप चेक कर लें माशाल्लाह। बाकी नंबर वगैरह आपको लेके देते हैं। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 0336 06 88 522। 88 522 ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह ये भी 3 दाने खड़े हैं भाई के पास, ये भी डिमांड वगैरह लेते हैं माशाल्लाह। ये बकरा चेक कर लें। क्या मांग रहे हो भाई इसका? 85,000। फाइनल 75 हज़ार का बकरा आप चेक कर लें। दांतों में खीरा है अभी माशाल्लाह खीरा बकरा है। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 033 73 95 580। 580। ये 2 भी आपके हैं ना? ये जोड़ी की क्या डिमांड है? फाइनल है 75 हज़ार के हिसाब से भाई के पास 3 बकरे हैं। ये आप चेक कर लें। बाकी नंबर वगैरह आपको लेके दे दिया है। अच्छा माशाल्लाह एक बकरा ये चेक कर लें, प्रिंट वाला बकरा है, नकोड़ा आप चेक कर लें। क्या डिमांड है इसका? फाइनल 60 हज़ार में बकरा देख लें माशाल्लाह अभी खीरा है। इसकी उम्र कितनी होगी तकरीबन? 3 से 4 महीने हुए। जय मोबाइल नंबर बता दें अपना। 0333 068 3294। 3294 ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह एक लाट मौजूद है भाई के पास। 1 2 3 4 5 बकरों की लाट है। क्या मांग रहे हो भाई पाँचों का? इनका 60 फाइनल 55। कितने का? 55 हज़ार के हिसाब से भाई 5 बकरों की लाट है भाई के पास। नंबर वगैरह आपको लेके देते हैं। मोबाइल नंबर बता दें। 0334 75 79 849। 849 ये भाई का नंबर है। और 5 बकरे मौजूद हैं इस भाई के पास भी चेक कर लें माशाल्लाह। और माशाल्लाह ये थोड़े से छोटे बकरे हैं, जोड़ी मौजूद है। क्या मांग रहे हो भाई जोड़ी का? जोड़ी का 35 हज़ार भाई जोड़ी की डिमांड कर रहा है। बकरे आप चेक कर लें। ये थोड़े से छोटे हैं और नॉर्मल क्वालिटी के आ रहे हैं माशाल्लाह। नॉर्मल क्वालिटी के वैसे भी थोड़े से डिमांड जो होती है वो कम होती है, जो अच्छी क्वालिटी के होंगे उसकी डिमांड थोड़ी सी ज़्यादा होगी मेरा भाई। अच्छा माशाल्लाह ये चेक कर लें, सींगू में आ रहा है। क्या मांग रहे हो भाई? 35,000। फाइनल भाई 32 हज़ार में फाइनल बनेगा। बकरा आप चेक कर लें माशाल्लाह, क्वालिटी चेक कर लें माशाल्लाह। और दूसरा उसकी क्या डिमांड कर रहे हो? खड़ा बिक गया है। कितने का सेल हो गया? 25 हज़ार में वो सेल हो चुका है। और ये आप चेक कर लें। नंबर बता दें अपना। 0343 36 67 839 व्हाट्सअप। अच्छा फाइनल कितने तक बनेगा? एक ही बात। 28 हज़ार में ये फाइनल बन जाएगा। बकरा आप चेक कर लें। और ये जो है भाई कह रहा है 25 हज़ार में सेल हो गया, 25.5 हज़ार में। ये आप निशानी भी चेक कर लें, इस पे कट भी लग चुके हैं माशाल्लाह। एक मुंद्रा मौजूद है, भाई से पूछते हैं क्या डिमांड कर रहा है। मुंद्रा आप चेक कर लें, नकोड़ा वगैरह भी देख लें माशाल्लाह। क्या मांग रहे हो भाई इसका? 65 हज़ार। फाइनल 55 हज़ार में। 55 हज़ार में भाई फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। मुंद्रा आप चेक कर लें। बाकी नंबर वगैरह आपको लेके देते हैं भाई का। मोबाइल है आपके पास? मोबाइल है? मोबाइल नंबर बता दें।
0331 79 79 724 ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह एक दाना ये चेक कर लें भाई, क्या मांग रहे हो इसका? 40,000 भाई डिमांड कर रहा है। माशाल्लाह मुंद्रा थोड़ा सा नॉर्मल क्वालिटी का है, क्योंकि ईद का सीज़न अभी चला गया है और माल नहीं आया हुआ, तो इस वजह से थोड़ा सा रेट भी ज़्यादा हो रहा है। तो फाइनल कितने तक बनेगा मौली? 35,000 में। मोबाइल है आपके पास? 35,000 में भाई फाइनल कह रहा है। बाकी नंबर वगैरह आपको लेके देते हैं भाई का। मोबाइल नंबर बता दें। 45 76 32 282। ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह एक दाना ये भी मौजूद है, ये भी पूछते हैं मालिक क्या मांग रहा है। क्या मांग रहे हो भाई? 80,000 फाइनल मामा? फाइनल 80,000 का है। फाइनल भाई 80,000 कह रहा है। माशाल्लाह मुंद्रा आप चेक कर लें, बाकी क्वालिटी आप देख लें माशाल्लाह। ये देख, मोबाइल है सोत्र? मोबाइल है तेरे को? मोबाइल नंबर बता दे अपना। 80 नंबर 0321 68 60 970। 60 970 ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह राजनपुरी बकरों का जोड़ा मौजूद है। भाई से डिमांड वगैरह लेते हैं, क्योंकि अभी सीज़न चल रहा है जो छोटे खीरे बकरों का 2025 की कुर्बानी का, तो उसी हिसाब से इंशाल्लाह आपको अपडेट देते हैं। क्या मांग रहे हो भाई? 95 ज़्यादा है भाई। फाइनल वो तो गुजर गई है ना, अभी ये 25 के लिए तैयार करेंगे, तो कीमत बता दें जितने का आपने देना है। फाइनल चीज़ माशाल्लाह अच्छी है। कीमत फाइनल बता दें शान भाई। 80,000 का। 80,000 का भाई कह रहा है। माशाल्लाह अभी दांतों में खीरा है ना, ये आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल खीरा बच्चा है। और एक दाना ये भी है। इसकी क्या डिमांड है? 75,000 फाइनल 60,000 के हिसाब से ये फाइनल है। और ये 80,000 में। इसमें क्वालिटी का फ़र्क है, ये अच्छी क्वालिटी में है और ये थोड़ी सी नॉर्मल क्वालिटी का है। मोबाइल नंबर बता दो शान। 0336 35 20 320। अच्छा, अगर कोई दोस्त रब्ता करे तो कार्गो हो जाएंगे? ऑल पाकिस्तान। अच्छा, कार्गो भी हो जाएंगे। और आप मुझसे भी ये रब्ता कर सकते हैं, मशवरा ले सकते हैं, जो भी ख़रीदारी करें इंशाल्लाह से। बाकी मंडी का व्यू आप चेक कर लें, खाली हुई पड़ी है, क्योंकि पहली मंडी है, ईद का आज तीसरा रोज़ है।